रेस्पिरेशन। हम देख रहे हैं कि यहाँ पे एक बुज़ुर्ग हैं जो छोटी छोटी सांसें ले रहे हैं, गैस्पिंग रेस्पिरेशन कर रहे हैं, अराउजेबल नहीं है, जगाने पे नहीं जग रहे हैं, अर्थात बेहोशी की अवस्था में है। ABG में इनका CO2 बहुत ज़्यादा आया है, PO2 बहुत अच्छे से मेंटेन नहीं कर रहे हैं, अभी हेमोडायनेमिकली स्टेबल है। ऐसा लगता है कि एस्पिरेट करे हैं, क्योंकि दोनों तरफ लंग्स में बायलेटरल कंडक्टेड साउंड्स आ रही हैं। तो हमको इनको सिराना नीचे कीजिए, इनको इमीडिएटली हमको इंट्यूबेट करना पड़ेगा। तो पहले हम लोगों ने इनके हेड एंड को नीचे कर लिया, बस हेड एंड को नीचे करके हम लोग ने लैरिंगोस्कोप लिया, और लैरिंगोस्कोप करके लेके हम लोगों ने थोड़ा सक्शन भी चाहिए होगा भैया, सक्शन मशीन ली। सक्शन मशीन से हम लोगों ने दबाइए, दबाए रखिए। सक्शन से हम लोगों ने जो सीक्रेशंस दिख रहे थे उनको हम लोगों ने सक्शन कर लिया। अब हमको ट्यूब दीजिए। स्टिलेट, हाँ, मैंने इसमें 8.5 नंबर की ट्यूब ले ली, क्योंकि पुरुष हैं, और 8.5 नंबर की ट्यूब से ये मैंने इनको किया। देखिए लगाते ही, क्योंकि ये एस्पिरेटेड थे, तो कितने सारे सीक्रेशंस, सक्शन लाइए, कितने सारे सीक्रेशंस इनकी ट्यूब में आ गए। और इसको हम लोग तुरंत सक्शन कर लेंगे। और ये हमने देखा कि किस तरीके से ये इनको एकदम से सांस में आराम मिल जाएगा, क्योंकि लंग्स में ये सारे सीक्रेशंस भरे हुए थे। तो इसको कहा जाता है इस ड्राउनिंग इन योर ओन सीक्रेशंस। लाइए इसको फिक्स करें। तो ये अपने ही सीक्रेशंस में, अपने ही बलगम में, अपने ही थूक में डूबे जा रहे थे। अब हम लोग इसको ET ट्यूब को सिक्योर कर देंगे। मैं आपको बताऊंगा कि ET ट्यूब को आसानी से कैसे सिक्योर किया जा सकता है। आसान है, पट्टी ले ली, पट्टी को लेकर के अराउंड द नेक ले गए। यहाँ पे देखा कि 21 सेंटीमीटर फ्रॉम द इंसाइजर्स, है ना, होठ के एंगल से 21 सेंटीमीटर में हम हैं कि नहीं। हमने 21 सेंटीमीटर पे अपनी ट्यूब रखी, और 21 सेंटीमीटर में ट्यूब रख के इस तरीके से हमने इसको फिक्स कर दिया। एक फिक्स कर दिया, एक बार हमने और फिक्स कर दिया। अब लाइए इससे ऑक्सीजन